व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है आलू के पकोड़े। आलू के पकोड़े को बनाने के लिए मुझे जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। सबसे पहले हम ये एक प्याली लेंगे बेसन। आलू के मैंने ये गोल पीसेस कर लिए हैं इस तरह से बिल्कुल बारीक। ये पकोड़े बनाने के लिए ऑयल हस्बे ज़रूरत डालेंगे। मीठा सोडा हाफ टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक हस्बे ज़रूरत, भुना कुटा धनिया 1 टेबल स्पून, एक प्याली ये लेंगे पानी। सबसे पहले हम एक कढ़ाई के अंदर ऑयल को गरम करने रखते हैं। उसके बाद पकौड़ों के लिए हम बैटर बनाएंगे। यहाँ पे बैटर बनाएंगे एक प्याली बेसन और इसमें ये डालेंगे मसाले, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और मीठा सोडा और इसके अंदर डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी, ये एक प्याली पानी और इसको मिक्स करेंगे। व्यूअर्स ये देखिए इसका ये बैटर जो मैंने बनाया है इसकी कंसिस्टेंसी ये होनी चाहिए ताकि ये पकोड़े के ऊपर ये लग सके। ये मैंने यहाँ पे बैटर बना लिया और ये जो आलू मैंने यहाँ पे रखे हैं, आलू के पकोड़े जो हम बना रहे हैं 2-3 इसमें डाल देंगे और फिर इनको मिक्स करेंगे और इनको ऑयल मैंने फ्राई करने पहले रखा हुआ है, इसमें इसको करेंगे फ्राई। ये देखिए इसको फ्राई करूँगी। व्यूअर्स ये देखिए अब एक साइड इसकी पक चुकी है तो इसकी दूसरी साइड में चेंज करूँगी। व्यूअर्स इन पकोड़ों को मैंने तला है मगर आधे अभी ये कच्चे हैं, अभी ये पूरी तरह से पके हुए नहीं हैं। इनको फिलहाल मैं बाहर निकालूंगी। व्यूअर्स इनको मैंने निकाला है बाहर। अब ये मेरे हाथ में है पानी। अब इन पानी के छींटे इसके ऊपर लगाएंगे। पूरे पकोड़ों के ऊपर थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ 2-3 छींटे लगाएंगे और इसके साथ ही इनको मैं दोबारा तलने के लिए डालूंगी। व्यूअर्स इनको मैं दोबारा से फ्राई कर रही हूँ और अब ये बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। इसको मैं डिश आउट करूँगी। व्यूअर्स ये आलू के पकोड़े तैयार हैं, बहुत क्रंची और बहुत ही अच्छे मज़ेदार। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।